Hello everyone. So in today's class, we are going to do multiple question and answer regarding the chapter permutation and combination. As we all are aware that this chapter is very important from the point of view of basics also and normally also. So the first question for the day will be, find the value of 5 factorial, 4 factorial and 6 factorial. Chali bataiye. What do you mean by 5 factorial, 4 factorial and 6 factorial? Five factorial is equal to 120. 120 aayega, very good. Six factorial, 720. ये 720 आएगा, very good. And 4 factorial is equal to 24. 24 आएगा, very good. Next, find 9 factorial by 6 factorial, comma 10 factorial by 7 factorial. So we can write 9 into 8 into 7 into 6 factorial. 6 factorial will get cancelled. Kitna aayega bataiye? 504. Similarly, yahan likhenge 10 into 9 into 8 into 7 factorial by 7 factorial. 720. Clear? Next question. Find x if 1 by 9 factorial plus 1 by 10 factorial equals to x by 11 factorial. हम लोग क्या करेंगे, एक कॉमन फैक्टोरियल पॉइंट तक हम लोग पहुंचेंगे. तो लेट अस राइट डाउन द गिवन टर्म, जो भी एक्सप्रेशन गिवन दिया हुआ है. तो कैन वी राइट 11 इंटू 10 बाई 11 इंटू 10 इंटू 9 फैक्टोरियल प्लस 11 बाई 11 इंटू 10 फैक्टोरियल equals to x by 11 factorial. हम लोग सारे factorial को क्या करना चाहते हैं? We want that all the factorial becomes 11 factorial in the denominator. So it is becoming 110 by 11 factorial plus 11 by 11 factorial equals to x by 11 factorial. ऊपर में हो जाएगा 121 by 11 factorial equals to x by 11 factorial. Therefore, x equals to 121. Yes or no? Yes, sir. Similar, a question or a. Find x if 1 by 4 factorial plus 1 by 5 factorial equals to x by 6 factorial. Kya hoga iska answer? Sir, jo bada wala hai, bada wala ka square. Bada wala ka square. To 6 ka square 36. Ye shortcut agar ek consecutive mein rehta hai na, to this is a shortcut. You can directly do 6 ka square. Agar maan lo 8, 9, 10 hota, to answer kya hota hai? 10 ka square 100. Theek hai? Exam mein itna pura solve karne ka pura requirement nahi hai. Next. Find n if factorial n plus 1
equals to 30 into factorial n minus 1. तो हम लोग हमेशा क्या करते हैं, बड़ा वाला जो फैक्टोरियल होता है उसको कन्वर्ट करते हैं छोटे वाले फैक्टोरियल में, बड़े वाले फैक्टोरियल को छोटे वाले फैक्टोरियल में कन्वर्ट करते हैं। तो यहां से n प्लस 1 चला गया और n चला गया, तो बचेगा n माइनस 1 फैक्टोरियल, और यहां पर है n माइनस 1 फैक्टोरियल। अब n प्लस 1 इंटू n इक्वल्स टू 6 इंटू 5, और नेक्स्ट स्टेप में वी कैन राइट n प्लस 1 इंटू n इक्वल्स टू 5 प्लस 1 इंटू 5। देयरफॉर बाय आइडेंटिटी n इज इक्वल्स टू 5। Therefore, by identity, n equals to 5. Therefore, by identity, n equals to 5. अब एक नोट में लिखो, n may have two values. For that, we have to make quadratic equation and solve. N may have two values. For that, we have to make quadratic equation and solve. ठीक है, तो यहां क्या बनेगा, n प्लस 1 इंटू n इक्वल्स टू 30 था, n स्क्वायर प्लस n माइनस 30 इक्वल्स टू 0, तो n स्क्वायर प्लस 6n माइनस 5n माइनस 30 इक्वल्स टू 0। n कॉमन लिया, n प्लस 6 आया, माइनस 5 कॉमन लिया, n प्लस 6 आया, तो ये अल्टीमेटली हो रहा है n प्लस 6 n माइनस 5 इक्वल्स टू 0। तो यहां पर मेरा n का दो वैल्यू आएगा, या तो n प्लस 6 इक्वल्स टू 0, तो n इज इक्वल्स टू माइनस 6, या n माइनस 5 इक्वल्स टू 0, n इक्वल्स टू 5। सिंस n कैन नॉट बी negative, therefore n equals to 5. Since n cannot be negative, therefore n is equals to 5. Since n cannot be negative, therefore n is equals to 5. But there may be a situation where n ka dono hi सही वैल्यूज आ रहा है, तो ऐसे हम लोग आइडेंटिटी लेके भी कर सकते हैं, ऐसे हम लोग सॉल्व करके भी कर सकते हैं। ठीक है, यस सर। पक्का? यस सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इवैल्यूएट नंबर 1 5p2, नंबर 2 10p2, नंबर 3 11p5। ये मेरे को इवैल्यूएट करना है। तो हम लोग के पास में तरीका क्या था, npr को हम लोग क्या लिखते हैं, n फैक्टोरियल बाई n माइनस r फैक्टोरियल, या फिर मैंने आपको एक कल तरीका बताया था कि अगर एक है तो एक लिखेंगे, अगर दो फैक्टर है तो स्टार्टिंग फ्रॉम द बिगिनिंग दो फैक्टर लिखेंगे, अगर तीन है तो वी विल राइट थ्री फैक्टर्स, अगर तीन है तो वी विल राइट थ्री फैक्टर्स। ठीक है ना, तो यहां पर है 5p2, क्या लिख सकता हूं मैं,
5 into 4 20 10p2 क्या लिख सकता हूं मैं 10 into 9 90 11p5 क्या लिख सकता हूं मैं 11 into 10 into 9 into 8 into 7 कितना आ रहा है बताइए double five double four zero. This is the way how you can solve the given permutation. Next question. How many three-letter words? How many three-letter words can be formed? How many three-letter words can be formed using the letters of the word number A, square, and number B, hexagon? How many three-letter words can be formed using the letters of the word square or hexagon? अब दोनों का टाइप सेम है कि अलग है, मेरे को ये जानना है. आपको यहां पर दो अलग अलग वर्ड दिया है, तो दोनों वर्ड सिमिलर वर्ड्स है कि अलग है? सर नेचर वाइज सिमिलर है. कैसे? बोथ द वर्ड्स आर कंटेनिंग डिस्टिंक्ट लेटर्स. कोई भी लेटर ऐसा नहीं है जो रिपीट कर रहा हो. तो पार्ट ए का आंसर हो जाएगा 6p3, दैट इज 6 इंटू 5 इंटू 4 120, और पार्ट बी का हो जाएगा 7p3, दैट इज 7 इंटू 6 इंटू 5 210. दे आर कंटेनिंग डिस्टिंक्ट लेटर्स. अगर रिपीटेटिव लेटर्स होता तो उसका कैलकुलेशन अलग होता. अगर रिपीटेटिव लेटर्स होता तो उसका कैलकुलेशन अलग होता. क्लियर है? यस यस सर. नेक्स्ट. इन हाउ मेनी डिफरेंट वेज can 5% stand in a line for a group photograph. In how many different ways can 5% stand in a line for a group photograph? 5 factorial. हाँ, क्योंकि ये मेरा लाइन बनेगा ना, तो 5p5, दैट इज 5 factorial. क्योंकि हम लोग को पता है npn क्या होता है, n factorial. 120 ways. In how many different ways can 5% stand in a line for a group photograph? It is 5p5. ठीक है? Next question. First, second and third prizes
are to be awarded at an commerce fair in which 13 exhibits have entered. In how many different ways? In how many different ways can the prizes be awarded? In how many different way can the prizes be awarded? In how many different ways can the prizes be awarded? तो 13 लोग हैं, तो first prize can be given to any 13, second prize any 12, third prize any 11. और ऐसा भी सोच सकते हैं 13 में 3 लोगों को arrange करना है, first, second, third. Is this question clear? Yes, sir. Next. In how many different ways can three students be associated with four actuaries, assuming that each actuary can take maximum one student? तो ऐसे तो हम लोग बोल सकते हैं 4P3 है ना, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि पहला जो स्टूडेंट है वो किसी भी 4 जन के पास में जा सकता है, दूसरा किसी भी 3 के पास में, तीसरा किसी भी 2 के पास में. Both the approaches can be followed, na? Either you do 4P3. ठीक है? We are allocating students to actuaries. Next. 6 × NP3 = 7 × N-1P3. तो हम लोग को पता है NP3 को क्या लिखना है, N-1, N-2 or N-1P3 को N-1, N-2, N-3. तो N-1, N-2 कैंसिल हो गया, तो क्या बच रहा है मेरा, यहां पर यहां 6N बच रहा है और यहां 7 ब्रैकेट में N-3. नेक्स्ट स्टेप में 6N = 7N-21 or N = 21. यही जो ऊपर वाला जो क्वेश्चन है इसको ये लोग लैंग्वेज में भी दे सकता है. इफ 6 टाइम्स
the number of permutations of n things taken three at a time, is equal to 7 times the number of permutations of n minus 1 things taken 3 at a time. Find n. ये सेम क्वेश्चन को लैंग्वेज में भी दिया जा सकता है. ठीक है? यस सर. नेक्स्ट, इफ एन पी थ्री इक्वल्स टू 60, फाइंड एन. इस क्वेश्चन का मतलब है आउटपुट को तीन कॉन्सिक्यूटिव फैक्टर्स में बांटना है. कितने कॉन्सिक्यूटिव फैक्टर्स में बांटना है? तीन कॉन्सिक्यूटिव फैक्टर्स में ब्रेक करना है. बड़ा वाला फैक्टर, बड़ा वाला जो फैक्टर होगा वही आंसर होगा. क्योंकि np3 मेरे को पता है, np3 का मतलब होता है n इंटू एन माइनस 1 इंटू एन माइनस 2. तो मैं क्या करूंगा, 60 को ब्रेक करूंगा 5, 4 और 3 में. अब 4 को मैं 5 माइनस 1 लिख सकता हूं, 3 को मैं 5 माइनस 2 लिख सकता हूं. Therefore, by identity, n का वैल्यू 5 आ जाएगा. Yes or no? Therefore, by identity, n का वैल्यू 5 आ जाएगा. हाँ या ना? Yes, sir. पक्का? Yes, sir. चलिए मैं कुछ कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं आपको, फटाफट आपको आंसर करना है. 4p3, 4p4, 7 फैक्टोरियल, 0 फैक्टोरियल. सो फर्स्ट वन 4. 4p3 बेटा इज 4, p3 इज 4 फैक्टोरियल ना? यस सर. क्योंकि मैंने क्या लिखाया था आपको, npn भी n फैक्टोरियल होता है और npn माइनस 1 भी n फैक्टोरियल होता है. तो अगर ये मेरा 4p4 है तो ये मेरा 4p3 हो गया. ठीक है ना? फैक्टोरियल इज 1. अब इन npr, n इज ऑलवेज अ पॉजिटिव इंटीजर. In NPR, n is always a positive integer. और ये भी ध्यान रखना है हम लोग को, इन NPR, n is greater than equals to r. In NPR, n is always a positive integer.
And in NPR, N is greater than equals to R. ठीक है. Yes, नेक्स्ट. अब NPR को कैसे लिख सकते हैं हम लोग? N फैक्टोरियल बाय N माइनस R फैक्टोरियल. इसमें हम लोग N बाहर निकाले, N माइनस वन बचेगा, फिर N माइनस टू बचेगा. ऐसे करते करते एक पॉइंट तो ऐसा आएगा जब N माइनस R फैक्टोरियल आएगा. हाँ या ना? जब n के बाद n माइनस वन आ रहा है, n माइनस टू आ रहा है, n माइनस टू के बाद में n माइनस थ्री आएगा, तो एक पॉइंट तो ऐसा आएगा जब n माइनस आर फैक्टोरियल आएगा. तो हम लोग नेक्स्ट स्टेप में क्या लिख सकते हैं? n माइनस आर प्लस वन के बाद में आएगा n माइनस आर फैक्टोरियल. तो यहां पर क्या होगा? n माइनस आर फैक्टोरियल विल गेट कैंसल्ड. तो मेरा अल्टीमेटली क्या बच रहा है? n n माइनस वन n माइनस टू डॉट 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 n माइनस आर प्लस वन. ठीक है. यस सर. नेक्स्ट. इफ एन पी फोर इक्वल्स टू 12 इंटू एन पी टू. Find n. बोलिए क्या लिख सकते हम लोग इसको? n इंटू एन माइनस वन इंटू एन माइनस टू इंटू एन माइनस थ्री. 12 इंटू एन इंटू एन माइनस वन. तो ये कैंसल हो गया. क्या बच रहा है? n माइनस टू इंटू एन माइनस थ्री इक्वल्स टू 4 इंटू थ्री. हाँ या ना? 12 को हम लोग 4 इंटू थ्री लिख सकते हैं. यस सर. तो ये मेरा बिगर टर्म हो गया, ये मेरा स्मॉलर टर्म हो गया. तो बिगर को बिगर से कंपेयर करो. n माइनस टू इक्वल्स टू 4, देयरफॉर n इज इक्वल्स टू 6. आइदर यू हैव टू कंपेयर बिगर विद बिगर नंबर और यू हैव टू कंपेयर स्मॉलर विद स्मॉलर नंबर. इन बोथ द सिचुएशन यू विल गेट द आंसर n इज इक्वल्स टू 6. इन बोथ द सिचुएशन यू विल गेट द आंसर n इज इक्वल्स टू 6. In both the situation, you will get the answer n is equals to 6. ठीक है? Yes, sir. अगर NP3 by NP2 दिया हुआ है, find n. प्रॉपर्टी है NPR by NPR माइनस वन होने से हम लोग डायरेक्टली n माइनस आर प्लस वन लिख सकते हैं. इसका बोलने का मतलब क्या हुआ? n माइनस नीचे वाला फैक्टर. तो यहां पर क्या होगा? n माइनस टू इक्वल्स टू 3 और n इज इक्वल्स टू 5.
this is one of the properties. This is one of the properties. This is one of the properties. और ये जो question है ये इसी property को लेकर के है. ये जो question बनाया गया है ये इसी property पे based है. ठीक है. Next दिया हुआ है m plus n p 2 equals to 56. m minus n p 2 equals to 30. Find m and n. तो 10 p 2 क्या होता है? 10 into 9 90. तो 90 को मैं 10 into 9 लिखूंगा और मैं लिख सकता हूं 10 p 2. Yes or no? Yes, sir. तो यहां क्या हो रहा है? M plus N P 2 को 56 दिया हुआ है. तो next step में M plus N P 2 को मैं 8 into 7 लिख सकता हूं. और उसके next step में M plus N P 2 equals to 8 P 2. हाँ जी. तो मेरा yes, m plus n क्या आ गया? 8. Equation 1. Similarly m minus n p 2 को 30 दिए रहे. तो m minus n p 2 को मैं 6 into 5 लिख सकता हूं. और उसी concept में मैं 6 into 5 को 6 p 2 लिख सकता हूं. तो मेरा m minus n 6 हो गया, which is equation 2. Now equation 1 plus equation 2 we get m plus n plus m minus n equals to 8 plus 6 or 2m equals to 14 or m equals to 7. अब since m plus n equals to 8, therefore seven plus n equals to 8 or n equals to 1. तो मेरा आंसर आ गया m 8 n 1. सही है कि गलत है? गलत है मेरे को लग रहा है, कुछ गड़बड़ हुई है. 8 plus 6 14. हाँ ठीक है ठीक है ठीक है. क्लियर है? यस सर. अब एक तो आपको करना है, इफ n1 plus n2 p2 equals to 132 and n1 minus n2 p2 equals to 30, find n1 and n2. तो हम लोग क्या लिखेंगे सर? n1 plus n2 p2 equals to 132 or n1 plus n2 p2 12 into 11 or n1 plus n2 p2 equals to 12 p2 और n1 plus n2 equals to 12. सिमिलरली यहां पर कर लो इसका, ये तो पता ही हम लोग लास्ट सम में किए. तो n1 minus n2 6 होगा. ये मेरा इक्वेशन 1 हो गया, ये मेरा इक्वेशन
2 हो गया. नाउ 1 प्लस 2 वी गेट n1 प्लस n2 प्लस n1 माइनस n2 इक्वल्स टू 12 प्लस 6 और 2n1 इक्वल्स टू 18 और n1 9 तो n2 हो जाएगा 3. कि दोनों का जोड़ क्या है 12 है ना. बोलिए क्लियर है. यस सर. नेक्स्ट 5PR इक्वल्स टू 60 स्टार्टिंग फ्रॉम 5 देन 4 आंसर नहीं आया देन 3 आंसर आ गया. हाउ मेनी फैक्टर्स हैव बीन यूज्ड हाउ मेनी फैक्टर्स हैव बीन यूज्ड बताओ कितना फैक्टर यूज किया गया है. 3 देयरफॉर आर इक्वल्स टू 3 देयरफॉर आर इक्वल्स टू 3 देयरफॉर आर इक्वल्स टू 3 बोलिए यहां तक क्लियर है. यस सर. आगे बढ़े. यस सर. कंप्यूटर वर्ड का रीअरेंजमेंट करना है. कंप्यूटर वर्ड का रीअरेंजमेंट करना है. कंप्यूटर में टोटल नंबर ऑफ लेटर्स कितना है. कंप्यूटर में टोटल नंबर ऑफ लेटर्स कितना है. 8. तो 8 फैक्टोरियल माइनस 1. यस. नेक्स्ट फेलियर एक वर्ड है इसके लिए क्या बोल रहा है. वॉवेल्स आर ऑलवेज टुगेदर. वॉवेल्स आर ऑलवेज टुगेदर फेलियर एक वर्ड है उसके लिए बोल रहा है वॉवेल्स आर ऑलवेज टुगेदर. तो मैंने क्या बोला था जिसको भी साथ में लिखना है उसको लेफ्ट हैंड साइड में लिखेगा और बाकी सबको राइट हैंड साइड में. ये सब बोल रहा है हम साथ साथ है. तो 1 2 3 4 4 फैक्टोरियल इंटू 4 फैक्टोरियल. सर ये इंटू 4 फैक्टोरियल क्यों हो रहा है. अरेंजमेंट ऑफ वॉवेल्स अमोंग अरेंजमेंट ऑफ वॉवेल्स अमोंग themselves. तो आंसर क्या हो जाएगा 24 इंटू 24 576. 24 इंटू 24 576. 24 इंटू 24 576. नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्राइंगल एक वर्ड है क्या बोल रहा है. द वर्ड एंगल विल ऑलवेज बी प्रेजेंट. द वर्ड एंगल विल ऑलवेज बी प्रेजेंट. तो हम लोग क्या करेंगे एंगल वर्ड को अलग से लिखेंगे और बाकी टी आर आई
इसको हम लोग को एक मान के चलना है, तो इसका आंसर सिर्फ 4 फैक्टोरियल होगा, क्योंकि एंगल वर्ड अपने आप में अरेंजमेंट नहीं है, एंगल वर्ड फिक्स है, एंगल वर्ड का लेटर्स अपने आप में अरेंज नहीं करेगा, इसीलिए यहां पर सिर्फ 4 फैक्टोरियल हुआ है। यहां पर इनटू 5 फैक्टोरियल क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो भी लेटर्स है ऑफ द वर्ड एंगल वो अपने आप में अरेंज नहीं करेगा। क्वेश्चन में क्लियरली बोल दिया है द वर्ड एंगल विल बी प्रेजेंट एज इट इज, द वर्ड एंगल विल बी प्रेजेंट एज इट इज। नेक्स्ट इज डॉटर बोल रहा है वॉवल्स ऑक्यूपाई ऑड प्लेस, वॉवल्स ऑक्यूपाई ऑड प्लेसेस, तो मेरे को क्या चाहिए? वॉवल्स चाहिए, तो वॉवल्स कहां है? 1, 2, 3, ठीक है, और ऑड प्लेसेस कहां है? ये ऑड है, ये ऑड है, ये ऑड है, ये ऑड है, देयर आर 4 ऑड प्लेसेस एंड 3 वॉवल्स, सो 4p3 × 5p5। सबसे पहले वॉवल्स को अरेंज कर देंगे ऑड प्लेस में, फिर जो जगह बचेगा वो बाकी लेटर्स अपने आप को अरेंज कर लेंगे। 4p3 is 24, 5p5 is 120, कितना आ रहा है बताओ? 2880, 2880, 2880, बोलो क्लियर है यहां तक? यस सर। पक्का? चलो एक क्वेश्चन और करेंगे। क्या बोला ध्यान से सुनना, 10 examination papers are arranged in such a way that the best 10 and the worst papers never come together. Ten examination papers are arranged in such a way that the best and the worst papers never come together. ठीक है, बेस्ट एंड वर्स्ट को हम एक साथ लिखेंगे और बाकी 8 पेपर्स को हम एक साथ लिखेंगे। इस दोनों को हम मान के चलेंगे कि वो एक साथ है, तो मेरा बेस्ट एंड वर्स्ट आर ऑलवेज टुगेदर, इसका आंसर क्या हो जाएगा? 9 factorial × 2 factorial, इसका आंसर ये हो जाएगा। लेकिन मेरे को क्या चाहिए? बेस्ट एंड द वर्स्ट आर नेवर टुगेदर, जिसका होता है आंसर टोटल माइनस ऑलवेज टुगेदर। तो टोटल हो गया 10 factorial, इसको लिख सकते हैं 10 × 9 factorial, 9 factorial कॉमन आएगा तो 10 − 2, 8 × 9 factorial इज द आंसर, 8 × 9 factorial इज द आंसर, 8 × 9 factorial इज द आंसर।
इसका एक फॉर्मूला ही है, इसका एक फॉर्मूला ही है। क्या फॉर्मूला है नोट कर लो, एन आर्टिकल्स आर अरेंज्ड इन सच अ वे दैट टू पर्टिकुलर आर्टिकल्स नेवर कम टुगेदर। इसका फॉर्मूला है एन माइनस टू इंटू एन माइनस वन फैक्टोरियल। इसका फॉर्मूला है एन माइनस टू इंटू एन माइनस वन फैक्टोरियल। ठीक है, क्लियर है यहां तक? यस सर। चलिए बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। ओके, थैंक यू सर, बाय बाय।